फूलों के आलते में रेत की दीवार। ये कहानी लिखी है डॉक्टर उपमा शर्मा ने। एक राइटर के एक तरफा प्यार में पागल एक अल्हड़ किशोरी कैसे अपने प्रेम को प्राप्त करने की कोशिश करती है, यही इस कहानी का सार है। तो आइए कहानी शुरू करते हैं। मेरी बरसों की साध पूरी होने जा रही है। दिल के तार अजीब सी लय में गा रहे हैं। तुमने बुलाया है मुझे अपने बसेरे में, जहां बिखरा पड़ा है मेरा संसार। तुम्हारे घर के अहाते में मेरे रंगों से सरोबार तुम्हारे गमले में खिलते वो काले गुलाब। तुम्हें सफेद रंग से प्यार था और मुझे तुमसे। तुम्हारे बगीचे में हर तरफ उगते सफेद फूलों के बीच मेरे उस काले गुलाब को देखकर तुम माली काका पर कितने चिल्लाए थे। तब बाबा ने कहा था, रहने दीजिए ना साहब, बच्चे ने बड़े प्यार से लगाए हैं। तुम्हें कब याद होगी वो काले गुलाब लगाने वाली लड़की। तुम विख्यात लेखक समुद्र के इस तट पर महीने के एक दिन जरूर आते हो। यह मुझे कैसे ना पता होता। अपने बचपन में आज तक मैंने तुम्हें एक एक पल जिया है। आंखों में उदासी की कतरानों ने अनायास ही कब्जा जमा लिया। जब पता लगा तुम अभी बाहर गए हो, तब से आज तक मैं रोज तुम्हारी राह तकने यहां आती हूं। तुम्हारी राह तकना बचपन का शौक है मेरा। समुद्र की चंचल लहरों से खेलती हम दोस्तों की टोली तुम्हें देखकर रुक जाती है। तुम अपनी दोस्त के साथ हाथों में हाथ डाले मुस्कुराते हो और मेरे दोस्तों की ऑटोग्राफ बुक्स खुल जाती हैं। दूर मुझे अकेले खड़े देख तुम्हारी आंखों में वैसी ही हैरत उतर आती है जैसी अपने रास्ते में खड़ी उस उलझे बालों वाली लड़की को देख उतर आती थी। मैं सामने आके मुस्कुराती हूं। तुम भी अपनी वही चिर परिचित मुस्कान मेरी तरफ उछाल देते हो, जिसे मैंने खिड़की की झीरी से देखते हुए अपना बचपन विदा किया था। काश कभी तुम्हें याद आती मेरी सतरंगी चूड़ियों की खनक, तुम्हारे दिल में झांकती मेरी सपनीली आंखें, तुम्हें देख मेरे अधरों पर खिलती तबस्सुम की कलियां। अपने बड़े से बंगले के बराबर वाले बंगले के सर्वेंट क्वार्टर में रहने वाली वो फटी फ्रॉक पहने तुम्हें देख आंखों में चमक रखने वाली वो लड़की। राह में आते जाते तुम्हारी राह फूलों से पाटने वाली वो लड़की। राफ्ता राफ्ता तेरी यादों के रेले में दिल की कश्ती डूब रही है। तुम सामने हाथ हिला रहे हो और मैं वैसे ही तुम्हें एक टक निहार रही हूं। मेरे दोस्तों की टोली तुम्हारे इर्द गिर्द शोर कर रही है और तुम सुना रहे हो उन्हें वही कविता जो मैंने सुनी थी अपने रूखे बालों की चोटियां गूंथते हुए। तुम्हारे अधरों पर बिखरी है वही शब्दों की तितलियां जिसे पढ़ते हुए मैंने विदा ली थी उस खिड़की से जिसके सामने तुम रहते थे। तुम मेरे ख्वाबों का मरकज, मेरी इकलौती चाह, मेरे जीने की एकमात्र वजह। बचपन के निशान
अब मुझसे विदा हो चले हैं। अब मैं हूं एक अपूर्व सुंदर युवती। तुम भीड़ से तर बढ़ाते हो मेरी ओर। मैं मुस्कुराती हूं तुम्हारी कमजोरी पर। मेरे हाथों में आज भी वही तुम्हारे पसंदीदा सफेद फूल है। तुम्हारी आंखें आत्मीयता की खिड़की खोलने को आतुर हैं और मैं तलाशती हूं वहां अपनी पहचान का कोई भूला बिसरा अक्स। सांझ चुपके चुपके आसमान पर अपना डेरा डाल रही है। आसमान के सीने पर अपनी सिगरेट से धुआं उड़ाते बादल से तुम। इश्क का सहर होता ही ऐसा है। तभी तो कोई इमरोज खुश होता है किसी अमृता के अपनी पीठ पर शायर लिखने से। तुम्हारे साथ कॉफी का प्याला पकड़े में खो जाती हूं तुम्हारे शब्दों के जादू में। ये शब्दों की कलियां ही तो मेरे वजूद का हिस्सा है। तुम्हें याद कहां होगी तुम्हारे गीत गजल गाती वो बेखुद सी लड़की। तुम थामते हो मेरा हाथ और मैं ढूंढती हूं इन हथेलियों में खुशबू तुम्हारे गुलदान में अपने हाथ से सजाए फूलों की। दूर पगडंडियों पर चलते हुए हम तुम सुना रहे हो अपने किस्से और मैं खोई हूं तुम्हारे घर की बाहर की पगडंडी पर। तुम्हें याद भी कैसे होगा अपना दरवाजा खोलते ही उस राह पर पड़े होते थे सफेद फूल। तुम हैरतों से भर भर जाते फिर खुश हो उन फूलों पर बड़ी शान से जाते और तुम्हारे जाते ही मैं मुट्ठी भर फूल अपने दामन में भर लेती। मैं आगे बढ़ उछालती हूं वही मुट्ठी भर फूल, सूखे सफेद फूल। तुम देते हो एक मधुर मुस्कान। तुम्हारी आंखों में उतर आए हैं डूबते सूरज के अक्स, जिसमें कहीं नहीं वो सफेद फूलों वाली लड़की। संध्या चुपचाप चले जा रही है। रात का आंचल थाम चांद मेरी खिड़की में उतर आने को है। चांद का और मेरा पुराना नाता है। वो उतर आता है मेरी खिड़की में, मेरे रत जगों में मेरे साथ जागता सा। जी करता है हाथ बढ़ाकर चांद को छू लूं मैं। जैसे ही मैं हाथ बढ़ाती हूं वो उड़कर आसमान में जा ठहरता है। आज चांद को छू ही लेना है मुझे। चांद की ओर मेरी आंख मिचोली रात भर चलती रहती है। तुम अपने घर के कमरे में मेरा इंतजार कर रहे होंगे, उसी घर में जिसमें तुम्हारे साथ आने की तमन्ना में बरसों गुजारे हैं मैंने। उफ, यादों का एक मीठा रेला फूट पड़ता है। मैं नन्ही सी हूं, खड़ी हूं अपनी खिड़की की झीरी से झांकती। दूर अपनी पूरी आन बान के साथ तुम अपनी कविताओं के साथ मेरी आंखों में गड़मड़ होते हुए। पिघले शीशे सी कानों में सोतेली मां की आवाज उतरती है, अरे कहां मर गई, पता नहीं खिड़की से चिपकी क्या करती रहती है। वो क्या जाने उसने कब पढ़ी होगी कोई प्रेम कविता। इंद्रधनुष के रंगों को कब समेटा होगा उसने अपने निशान पड़ी बेजान हथेलियों में। उसने कब भरे होंगे हर सिंगार अपनी अंजुरी में। वो अपने नन्हे वजूद को गोदी में भर आटे नमक के जुगाड़ में खोई रहती और मैं तुम में। तुम हो ही इतने शानदार, आज भी वैसी ही चमकदार आंखें, वही मखमली होठ, तुम अनगिनत लड़कियों के आइडियल। तुम्हारे घर आना जाना लगा रहता था तुम्हारी अनगिनत दोस्तों का।
कविता कहानियां कमरे के हर जर्रे से गूंजते और मेरे कानों में गूंजती तुम्हारी मिश्री सी डली में घुले वो धीमे स्वर। सुरों का ऐसा जादू मुझ गंदले और फटे फ्रॉक वाली लड़की को ले जाते सपनों की किसी दूसरी दुनिया में। मेरी पूरी दुनिया खिड़की की उस झिरी में समाई रहती। मां सुबह से शाम घर से बाहर रहती और मेरी आंखें चिपकी रहती तुम्हारे चेहरे पर। तुम घर से निकलते और मैं झट घुस जाती तुम्हारे घर में। रामू काका के आगे पीछे घूमती मैं तुम्हारी दीवानी। अपने हाथों से तुम्हारे घर को बुहारती, तुम्हारे गुलदान में हर दिन तुम्हारी पसंद के सफेद फूल सजाती। तुम्हारी किताबें निकालती, उन पर उंगलियां फिराती। किताबों पर तुम्हारे स्पर्श की दुनिया मुझे दूसरी दुनिया में ले जाती। तुम्हारे कपड़े इस्त्री करती, तुम्हारा कमरा सजाती, तुम्हारे बिस्तर की सिलवटों में बसी तुम्हारी वो महक मेरा मन महका जाती। रामू काका मुझे 2 रोटी पकड़ा देते। वो समझते थे मुझ भूखी को रोटी देके उपकार कर रहे हैं। उपकार ही तो था उनका तुम्हें महसूस करने देने का। तुम्हारी खुशबू का एहसास मुझे सारे दिन महकाए रखता। तुम्हारे आने से पहले मैं घर से निकल जाती, तुम सामने से जाते मेरे चेहरे पर एक अजनबी सी नजर डालते। मां थक कर सो जाती और मैं सोते जागते उसी खिड़की पर टंगी रहती। पिता अपनी दूसरी पत्नी के साथ पहली पत्नी की बेटी छोड़ न जाने कहां चले गए थे। मां ने यही उपकार किया था कि सौतेली बेटी को घर से नहीं निकाला। हालात बहुत बुरे थे। मां हालात से परेशान थी, मेरे खिड़की पर लटकने से परेशान थी। मां को आते देख मैं झट से वो झिरी छुपा देती। तुम आते मैं बिछ जाती तुम्हारी राह में। तुम्हारी दीप सी रोशन आंखें मुझे तुम्हारी ओर बरबसी खींचती, जहां मुझे खोजे से भी अपनी झलक न मिलती। मेरी आंखों की जोत बुझने लगती, फिर अगले ही पल अपनी टूटी आस को समेट मैं फिर जा खड़ी होती उस खिड़की की झिरी में। तुमने कब देखे टूटे सपनों के पंख। तुम्हारी बाहों में तुम्हारी खूबसूरत दोस्त होती और मेरी पलकों में तुम्हारा मेरे होने का ख्वाब। तुम अपनी दुनिया में खोए थे और मैं तुम में। मां की नमक तेल की मुश्किलें बढ़ती जा रही थी। हम दूसरे शहर जा रहे थे, मां के किसी रिश्तेदार के पास। मेरे कदमों में जंजीरें पड़ गई। तुम्हें पाने से पहले ही तुम्हें खो देने का दुख। आंखें नमकीन पानी में डूबी रहती। आखिर वो दिन आ ही गया जहां टूटी खिड़की पर कुछ सपने बिखर गए। मैं छोड़ आई अपने कदमों के निशान, अपने सूने दिल के टुकड़े। तुम मुझसे इतने ही बेखबर जैसे लहरों से सागर। मैं सब कुछ करने को तैयार थी, मां की मदद करने को, उसका काम बटाने को। नहीं राजी थी तो बस ये शहर छोड़ने को। मां अपना सामान समेटने को कह घर से बाहर चली गई। तुम शहर से बाहर गए हुए थे। मैं भागकर जा पहुंची तुम्हारे घर के आंगन में। मखमली घास में अपनी दुनिया बिखेरती। तुम होते भी तो क्या मुझे रोक लेते। मां चली गई अपने दुखों की जिद्दी पोटली को अपने भाई की कमीज में समेट। इंतजार भी कितना करती अपने पहले पति की गुमशुदा सी बेटी का। उनके भाई भी मुसीबत छुटने से
खुश थे। आंसू का एक रेला पलकों के बांध तोड़ बह चला था। ये आंसू किसके थे? इस एहसास के कि मैं इस शहर में अकेली रह गई, या इस खुशी के कि मैं तुम्हारे शहर में रह गई। टूटी खिड़की को छोड़ने का समय आ गया। मकान मालिक मुझे वहां क्यों रहने देता? आंखों में खिड़की के टूटे शीशों की किरचों की चुभन, और मैं मन के सिंहासन पर तुम्हें बैठाए मैं चल पड़ी तुम्हारे होने की यात्रा पर। अपनी मुश्किलों के साथ मैं जीना सीख रही थी। तुम तक पहुंचने की चाह ने मुझे जिंदा रखा हुआ था। सब कुछ खत्म हो रहा था, ठिकाना, खाना, मां का साथ, लेकिन नहीं खत्म हुआ तो तुम्हारा होने का सपना। कुछ नहीं था मेरे पास सिवाय तुम्हारी यादों की किरचियों के। तुम्हें कैसे पता होगा रोटी के लिए कमाए पैसों से किसने भेजे तुम्हारे पसंदीदा फूल? अपने दरवाजे पर नित दिन मिलने वाले फूलों को तुमने सजाया, पर कहां सजाए उसके कदमों के निशान जो खाली पेट तुम्हारे दरवाजे तक आते थे, तुम तक तुम्हारे पसंदीदा रंग पहुंचा नहीं। रंगों का क्या, ये तो जिसके पास हो उसी के हो जाते हैं। आज रंग मेरा आंचल भरने को बरकरार है। कितने दिनों के बाद आई हूं मैं अपनी पनाहगाह में, जहां के चप्पे चप्पे पर छाए हैं मेरे इश्क के रंग। दीवारों पर लगी तस्वीरों पर मेरी कल्पनाओं के रंग। वार्डरोब में भरे मेरे भेजे रंग। डाइनिंग पर फैले मेरे पसंदीदा बर्तन। बगीचे में पूरी शान से झूमता वो काला गुलाब। यहाँ के हर रंग में घुले हैं मेरे इश्क के रंग। कोने कोने में महक रहा मेरी अनजानी रूह का एहसास। मैं तुम्हारी उंगलियां थाम कहती हूं, वाह बड़ा प्यारा घर सजाया है आपने। तुम एक अकड़ में बताते हो, न जाने कौन है जो ये सब बेचता है। मैं पूछती हूं, कभी जानने की इच्छा नहीं हुई? तुम कहते हो, क्या फर्क पड़ता है। कुछ टूट जाता है अंदर ही अंदर बिना आवाज। इस टूटने की जो आदत है, तुम्हारे बेडरूम तक आने का लंबा सफर तय किया है मैंने। सामने आज भी दिख रही है वो टूटी खिड़की, और मेरे आगे मुस्कुरा भर देती है वो उलझे बालों वाली झल्ली सी लड़की। बाहर बगीचे में खिले हैं पूरी शान से मेरे लगाए काले गुलाब। गुलदान में आज के भेजे ताजा फूल सजे हैं। मैं पी रही हूं घूंट घूंट तेरे इश्क का नशा। रात बूंद बूंद बरसा रही है तेरे प्यार का अमृत। चांदनी तुम्हारे चेहरे से फिसल आ ठहरती है मेरे अधरों पर। चांद आकाश से आज मेरे आंचल में उतर आया है। मेरे कानों में गूंजते हैं तुम्हारे ठहरे हुए धीमे से स्वर। मेरी धड़कन सुन रही है तुम्हारी सांसों के आरोह अवरोह। रात की रानी भर रही है मुझे अपने आगोश में। मैं पलकों को कस कर लेती हूं बंद, जिसमें अनंत तक बसे रहोगे तुम। सुबह की मीठी धूप मेरी पलकें संवार रही है। मोगरे की महक से मन सरोबार है। मेरे होठों पर एक शर्मीली स्मित ठहर जाती है। मैं चाय की प्याली सी छलक छलक जाती हूं। धूप शिद्दत से उतर आई है। मैं जाने को तैयार होती हूं। तुम कहते हो तुम्हारा साथ बहुत अच्छा था, क्या हम फिर मिलेंगे? मैं शर्मा कर हां कहती हूं। सूरज का उजाला मेरी आंखों में तैर जाता है। मैं तलाशने लगती हूं तुम्हारी आंखों में
वो फटे फ्रॉक वाली लड़की। तुम नोटों की गड्डी मेरे सामने लहराते हो, मैं हिचकिचाकर तुम्हें देखती हूं। ये क्या? तुम रात भर मेरे साथ थी ना। धूप का एक टुकड़ा दरवाजे पर अटक गया। मेरी आंखों में खिड़की के टूटे शीशों की तेज चुभन होने लगी। सामने से आ रहे रामू काका मेरे हाथों में नोटों की गड्डी देख बाहर जाने लगते हैं। वो मुझे देख यकायक रुक जाते हैं। बूढ़े की आंखों में वो फटी फ्रॉक उलझे बालों वाली लड़की झिलमिलाती है। मैं नोट फेंक रोती हुई बाहर भागती हूं। सामने गुलदान में कल के बासी फूल मुरझा रहे हैं।